मत्स्य समुदाय का कैंपबेल बे में चक्का जाम, आइस प्लांट और कोल्ड स्टोरेज की मरम्मत की मांग। ग्रेट निकोबार के कैंपबेल बे में मछुआरों ने मत्स्य विभाग के आइस प्लांट और कोल्ड स्टोरेज की मरम्मत की मांग को लेकर 0 पॉइंट पर चक्का जाम किया। बार बार अनुरोध के बावजूद कोई कार्रवाई न होने पर यह प्रदर्शन तेज हो गया। फिशरमैन ग्राम संगम ने 10 फरवरी को चेतावनी दी थी और 27 फरवरी को 11 बजे तक कार्रवाई न होने पर चक्का जाम करने की घोषणा की थी। जब कोई समाधान नहीं मिला तो प्रदर्शनकारियों ने सड़क जाम कर दिया। इस विरोध में भाजपा के वरिष्ठ नेता भी शामिल हैं, जो मछुआरों की मांग का समर्थन कर रहे हैं। तकनीकी खराबियों के कारण आइस प्लांट और कोल्ड स्टोरेज सही से काम नहीं कर रहा, जिससे मछुआरों की आजीविका प्रभावित हो रही है। प्रशासन से जल्द समाधान की मांग की जा रही है।